क्या इस ठंड के मौसम में कुछ ज़्यादा ही जुकाम हो रही है, या खांसते खांसते सीने में दर्द हो गया है, कई हफ्ते हो चुके हैं और ये ठीक ही नहीं हो रही है, पैरासीटामॉल कई एंटीबायोटिक्स खा खा के हम तंग आ चुके हैं। डोंट वरी, न्यू लाइफ आयोरा है ऐसा यूनिक कॉम्बिनेशन होम्योपैथ का, जिसके यूज़ करने से आपको पहले ही रात से रिजल्ट दिखना स्टार्ट हो जाएगा। आपकी सर्दी में भी आराम हो जाएगा और आपकी जो है खांसी में भी आपको रिलीफ पहली रात से दिखना दिखना शुरू हो जाएगा। 3-4 दिन जाते जाते सारी चीज़ें प्रॉब्लम ऑल सेट इंशाल्लाह। इसके लिए हमारे रिजल्ट्स अगर आपको देखना है फॉर ट्रस्ट पर्पस, आप हमारे यूट्यूब चैनल पे जाइए और इंस्टाग्राम पे भी, वहाँ पर हमारे रिजल्ट साइनस के अपलोडेड है। ठीक है। और अगर आपको ऑर्डर करना है तो नीचे दिए हुए नंबर पे आप हमें कांटेक्ट कर सकते हो ताकि आपको घर तक डिलीवर हो सके। थैंक यू सो मच।